guys and namaste everybody. I hope you all are doing fine and welcome back to the channel. आज है संडे और आज मेरा और मेरे फैमिली का एक लॉन्ग ड्राइव पे जाने का प्लान बना। ये प्लान कहाँ का था ये तो आपको टाइटल देख के समझ ही गया होगा। तो चलिए आप भी अपने घर बैठे बैठे इस लॉन्ग ड्राइव को एंजॉय करिए। ये जो मालशेज घाट है ये मुंबई नगर हाईवे पे पड़ता है और हम जहाँ रहते हैं वहाँ से कुछ 30-40 किलोमीटर दूर। करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना और अगर सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना। अगर आपको याद होगा कि 1000 सब्सक्राइबर पहुंचने का मेरा ये फर्स्ट गोल है, नीचे जो लाल सब्सक्राइब बटन है वो दबा देना। तो आशा करता हूँ कि आप सभी अपने घर पे स्वस्थ और सेफ होंगे इस लॉकडाउन में। सो स्टे होम, स्टे सेफ। Until then, thank you for watching and I'll see you in the next video.